नमस्ते दोस्तों, मैं हूं शरारती और आज मैं आपको बताऊंगा कि नट वॉर कैसे जीते। यह ब्राजील नट के पेड़ों पर स्पाइडर बंदरों के साथ एक विवाद है। मेरे पास एक गुप्त हथियार है, एक आवर्धक लेंस। मैं सूरज की रोशनी से उनके नट्स को गर्म कर दूंगा। वे अपने गर्म नट्स को छोड़ देंगे और हम उन्हें इकट्ठा कर लेंगे। तो याद रखें, बुद्धिमत्ता ही असली शक्ति है। अब मुझे जाना होगा। फिर मिलेंगे।